السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال تعالى في مقام آخر ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم وقال تعالى في مقام آخر إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد بعدد أوراق الأشجار وبعدد أقطار الأمطار وبعدد دواب البرار والبحار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على محمد كما هو أهله ومستحق معزز سامعین کرام پوری محبت کے ساتھ شوق کے ساتھ الفت کے ساتھ پیار کے ساتھ ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ اخلاص کے ساتھ دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں جیسا کہ ہمارا عنوان چل رہا ہے مدارس عربیہ اسلامیہ کی اہمیت اور
ضرورت اور فضیلت۔ تین چیزیں آ گئیں اس میں، ایک ہے اہمیت، کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جس کا ترجمہ ہوتا ہے لیکن کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، سنتے ہی سمجھ میں آ جاتی ہے بات۔ کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کو سمجھانے کی ضرورت پڑتی ہے، ان الفاظ میں سے ایک لفظ ہے اہمیت۔ سامنے والا جب سنتا ہے تو سمجھ میں آ جاتا ہے اسے، پھر بھی اگر کھلا کر کے بولنا پڑے تو سادے سیدھے طریقے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ کسی بھی چیز کے مقام اور مرتبے کو سمجھنے کا نام ہے اہمیت۔ اور یہ بات سمجھ لیں، اس موبائل کی اہمیت جانتے ہیں آپ؟ سامنے والا اگر کہتا ہے کہ ہاں تو بات ختم، اگر سامنے والا کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا تو تب اس کے بارے میں تحقیق پیش کرتے ہیں کہ بھائی یہ سیمسنگ کمپنی کا ہے اور اس کی قیمت، میں میرے فون کی نہیں بولوں گا، 50,000 روپے ہے، 70,000 روپے ہے، 80,000 روپے ہے، اور اس کا ریم اتنے جی بی ہے، اور ان بلڈ اتنی جی بی ہے، اس کے اندر کی کیپیسٹی اور اس کے اندر کی جگہ اتنی ہے۔ ان تمام باتوں کو جب پیش کرتے ہیں تو اس کے بعد جو چیز حاصل ہوتی ہے اسے کہتے ہیں اہمیت۔ آئی بات سمجھ میں؟ آئی؟ اور ایک بات یاد رکھیں، اچھی چیزوں کی جب تحقیق ہوتی ہے تو اس سے جو چیز حاصل ہوتی ہے اسی کو اہمیت کا لفظ لگایا جاتا ہے۔ کسی چپل کی طرف اشارہ کر کے آدمی کہتا ہے جانتے ہیں یہ کیا ہے؟ کیا ہے بھائی؟ یہ وہ چپل ہے جسے میں پہن کر باتھ روم جاتا ہوں اور آتا ہوں، اس کے بعد جو چیز حاصل ہوتی ہے اسے اہمیت نہیں کہتے، کیونکہ اس سے کوئی خاص اور اچھا نتیجہ نہیں نکلتا۔ اچھی چیزوں کو سمجھنے کے بعد جو چیز حاصل ہوتی ہے اس کو اہمیت کہتے ہیں۔ ہمارے ابا کون معلوم، اگر کوئی کہتا ہے کون بھی تمہارے ابا؟ ہمارے ابا حافظ قرآن ہیں، ہمارے ابا عالم دین ہیں، ہمارے ابا امام صاحب ہیں، ہمارے ابا مؤذن صاحب ہیں، ہمارے ابا تقریباً 50 سال سے بچوں کو قرآن اور حدیث پڑھا رہے ہیں، فلاں ہیں فلاں ہیں۔ یہ سننے کے بعد جو عظمت حاصل ہوتی ہے، جو چیز حاصل ہوتی ہے اسے کہتے ہیں اہمیت۔
और एक साहब अगर कोई कहता हमारे अब्बा कौन मालूम, कौन भाई, मारे बगैर सोते नहीं, हमारे अब्बा कौन मालूम, माल बीच नहीं होता कैसा चुराती बोलकर, हमारे अब्बा कौन मालूम, अब तक इतने लोगों के पास से पैसा लिए लेकिन अब तक वापस नहीं करे। सुनने के बाद जो चीज हासिल होती है उसे अहमियत नहीं कहते। मैंने मदारिस अरबिया व इस्लामिया के मुतालिक तीन अल्फाज इस्तेमाल किए जो हर जुमा इस्तेमाल करता आ रहा हूँ और बात बड़ी गहराई के साथ जा रही है। एक है मदारिस अरबिया व इस्लामिया की अहमियत, एक है मदारिस अरबिया व इस्लामिया की ज़रूरत, एक है मदारिस अरबिया व इस्लामिया की फजीलत। अब जरा यह भी सुन ले, जरूरत, जरूरत किसे कहते हैं, जरूरत उसको कहते हैं जिसके बगैर एक इंसान का जीना मुश्किल हो जाता है, जिसके बगैर आदमी रह नहीं सकता। बिरयानी जरूरत नहीं लेकिन हवा जरूरत, क्योंकि आदमी बिरयानी के बगैर रह सकता है लेकिन हवा के बगैर रह नहीं सकता, इसलिए बिरयानी को जरूरत नहीं बोल सकते लेकिन हवा को जरूरत बोलेंगे। हवा जरूरत में दाखिल है, पानी जरूरत में दाखिल है, जिसके बगैर जिंदगी गुजारना, एक अच्छी जिंदगी गुजारना, जिसे देखकर इंसान भी गौर करने लगे कि वाह क्या अच्छा काम कर रहा है, इसका नाम है जरूरत। और फजीलत के बारे में तो आप जानते हैं, किसी काम के करने के बाद अल्लाह की तरफ से जो नेमतें मिलती हैं उसे कहते हैं फजीलत। और ये बात समझ में, अहमियत भी समझ गए, जरूरत भी समझ गए, फजीलत भी समझ गए। और तकरीबन चार जुमा से मैं जो कह रहा हूं कि दुनिया के अंदर जितने भी मजाहिब हैं उन तमाम मजाहिब में दो चीजें तो बतौर खास हर मजहब के अंदर पाई जाती है। एक, हर मजहब वाला अपने मजहब को सही समझता है और सही समझना भी चाहिए। मैंने कहा कि आदमी जिस जगह पर रहता है और उसकी वो जगह है और उस जगह को वो पसंद नहीं करता तो फिर बुरी बात होती है। दुनिया में जितने मजाहिब वाले होते हैं हर मजहब वाले अपने मजहब से प्यार करते हैं और अपने मजहब को सही समझते हैं और अपने मजहब की हिफाजत करते हैं। लेकिन इस्लाम और मुसलमान एक चार काम करता है दूसरों की तरह, दो काम, एक काम अपने मजहब को सही समझता है और दूसरा काम अपने मजहब से प्यार करता है, तीसरा अपने मजहब की हिफाजत करता है, चौथा अपने मजहब की इशाअत करता है। इन चार चीजों में से एक ही चीज ऐसी है जिसे दलील की जरूरत नहीं पड़ती, प्यार करना। और आप लोगों को तो इसके बारे में अच्छा तजुर्बा होगा, प्यार किया नहीं जाता, प्यार हो जाता है। अक्सर नौजवान हंस रहे हैं, इसका मतलब सब करे हैं। प्यार करने के लिए दलील की जरूरत नहीं पड़ती, प्यार किसी से भी बगैर किसी वजह के हो जाता है। लेकिन सही समझने के लिए दलील की जरूरत,
हिफाजत को पेश करने के लिए दलील की ज़रूरत, इशाअत यानि फैलाने के लिए दलील की ज़रूरत पड़ती है। और अल्लाह की कसम, ये हमारा आस्था और अकीदा है। मजहब इस्लाम के जितनी बातें हैं वो तमाम बातें याद होगा, मैं तीन जुमा पहले इस बात को छोड़ा था। मैं किसी बात को छोड़ता हूं तो वक्त के तकाजे की वजह से छोड़ता हूं, भूल कर छोड़ता नहीं। जा साहब भाई, वक्त की तकाजे की वजह से छोड़ता हूं, भूलने की वजह से छोड़ता नहीं। तीन जुमा पहले मैंने एक बात कहा लेकिन उसे आगे बढ़ा न पाया, वक्त की तंगदामानी थी कि मजहब इस्लाम की जितनी बातें हैं और मजहब इस्लाम की जितनी कामें हैं वो तमाम के तमाम दो चीज़ों के मुताबिक हैं, एक अकल के मुताबिक और दूसरा फितरत के मुताबिक। एक अकल के मुताबिक, दूसरा फितरत के मुताबिक। इस्लाम के जितने भी काम हैं, इस्लाम की जितनी भी बातें हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम की तमाम बातें अकल के मुताबिक हैं, तमाम के तमाम काम फितरत के मुताबिक हैं। अकल के मुताबिक है तो समझ में आती है बात, लेकिन फितरत के मुताबिक का मतलब क्या है? फितरत के मुताबिक का मतलब ये है कि इस्लाम की जितनी कामें हैं वो तमाम काम, हर काम इंसान की जिंदगी के जरूरत के मुताबिक है। कोई काम ऐसा नहीं जिसकी वजह से इंसान की फितरत को, तबीयत को नुकसान पहुंचे। कोई काम ऐसा नहीं जिसको करने के बाद एक इंसान शर्मिंदा हो जाए। कोई काम ऐसा नहीं जिसको करता है तो दूसरा आदमी उंगली उठाए। हाँ, समझने की जरूरत है, तुम्हारे काम को तुम्हारे से ज्यादा अच्छा समझने वाला कोई नहीं, मेरे काम को मेरे से ज्यादा अच्छा समझने वाला कोई नहीं। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, तुम्हारे काम पर मैं उंगली उठाता हूं, मेरे काम पर आप उंगली उठाते हैं। ये अजीब माहौल इस वक्त सारी दुनिया का है। तलाक का जब मसला चल रहा था हमारे मुल्क में, हमने यही कहा, ये हमारे धर्म का अपना मसला है और फितरत के मुताबिक है। समझना जरूरी नहीं, फिर भी अगर कोई अल्लाह का बंदा समझना चाहता है तो उसके लिए मुनासिब है, वो समझ सकता है। एक साहब मुझसे, गैर मुस्लिम भाई, एक सफर में मुझसे गुफ्तगू कर रहे थे। जब अंकल तीन तलाक के बारे में कानून बना रहे थे, अंकल समझ नहीं, तीन तलाक के बारे में कानून जब बना रहे थे, उस वक्त मैं एक सफर में निकला तो एक साहब पढ़े लिखे संजीदा समझना चाहते थे वो, उन्होंने मुझसे बात की, आप गुरु हैं ना? जी हाँ, मैं आपसे कुछ बात कर सकता हूं? मुझे उनके अंदर बहुत अदब नजर आया, बात करने का सलीका था उनके पास। असल में वो एतराज करना नहीं चाहते थे, वो समझना चाहते थे। एतराज करना नहीं चाहते थे। समझने वालों को समझाना आसान है, एतराज करने वालों को समझाना आसान नहीं, बल्कि समझा ही नहीं सकते। और एतराज करने वाला जितना जलील होता है उतना तो मैं समझता हूं पूरे कपड़े उतार कर नंगे
लिए बाजार में जाने वाला उतना जलील नहीं होता। एतराज नहीं करना ऐसा भी नहीं है इस्लाम में, आप एतराज कर सकते हैं। अगर कोई बात समझ में नहीं आती है तो एतराज कर सकते हैं, अगर आपको जवाब मुनासिब मिल गया तो फिर आपका खामोश रहना आपके अखलाक में दाखिल है। ऐसा कहीं कुछ ही करे महबूब तुम्हें यह पूछने का मुझे हक है जब मेरी उनकी दोस्ती हो। अरे आ रही है बात समझ में? जब महबूब सही रीजन बताता है मुझे उसका जवाब समझ में आता है, मैं समझ कर भी ना समझे जैसा अपने आप को बताऊं तो फिर समझ जाना कि मैंने एतराज खुलूस से नहीं किया, सीने में नफरत भर के किया। और एक बात बताता हूं, सुनो गौर से सुनो। एतराज करने से पहले इस बात को सामने रखना कि सामने वाला अगर पलटा कर या पलट कर वैसा ही एतराज हम पर करे तो हमारी तरफ से क्या जवाब होगा। अब देखिए, मैं फिल्मी बात नहीं कर रहा हूं, एक हालत बता रहा हूं मैं, हालत। शाहरुख खान मालूम आपको? नहीं मालूम? बहुत बड़े वली, वलीउल्लाह नहीं बोलिया मैं, मना उसे पकड़ लेना, बोले भाई साहब शाहरुख खान को वलीउल्लाह बोले बोलकर। वली का माना क्या? दोस्त, खाली दोस्त। किसके दोस्त? मैं कब बोलिया अल्लाह के दोस्त? अगर वो सच्चे मुसलमान हैं, पक्के मुसलमान हैं, तो फिर गुनहगार कौन नहीं होता? मुमकिन है दुनिया में उनसे भी बड़ा गुनहगार गुजरा हो, और यह भी मुमकिन है कि उससे बड़े गुनहगार को भी खुदा माफ किया हो। इसीलिए इस्लाम का एक जबरदस्त कानून है, क्या? गुनाहों से नफरत करो, गुनहगारों से नहीं। गुनाह से, जिना से नफरत करो, जानी से नहीं। शराब से नफरत करो, शराबी से नहीं। झूठ से नफरत करो, झूठे से नहीं। फिर क्या करना? उस पर मेहनत करो, जानी पर मेहनत करो, शराबी पर मेहनत करो, झूठे पर मेहनत करो, मक्कार पर मेहनत करो, उसे सीधे रास्ते पर लाने की पूरी कोशिश करो। जाहिर में उस पर मेहनत करो, जब तन्हाई में तुम अपने रब से तुम्हारी जरूरतें मांगते हो, रब काबा की कसम तुम्हारे उस दोस्त की हिदायत भी मांगो। मौलाना हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, पूरी उम्मत के लिए हमेशा दुआ करने वाला बगैर विलायत के मरता नहीं। पूरी उम्मत के लिए हमेशा दुआ करने वाला जब तक वली बनता नहीं अल्लाह उसे मौत देते नहीं। जिंदों को दुआ करो, मरहूमीन के लिए दुआ करो, मरीजों के लिए दुआ करो, मोहताजों के लिए दुआ करो, जरूरतमंदों के लिए दुआ करो, और अल्लाह की अता का उसूल भी देखो कि जब कोई बंदा पूरी उम्मत को दुआ करता है अल्लाह पूरी उम्मत को बाद में देते हैं, दुआ करने वाले को पहले देते हैं। हदीस में आता है,
پرافیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو آدمیوں کو اللہ تبارک و تعالی بڑے عجیب و غریب انداز سے دیتے ہیں. ایک آدمی وہ ہے جو دعا مانگتا نہیں, دعا مانگنے کے وقت بھی قرآن پڑھتا ہے. اللہ تعالی دعا کرنے والے کو جو دیتے ہیں اس سے اچھا, اس سے زیادہ, اس سے جلدی قرآن پڑھنے والے کو دیتے ہیں. اسی لیے علماء فرماتے ہیں دعا اصل ہے, تلاوت قرآن اصل ہے. پڑھو قرآن, پڑھو رے بابا, پڑھو قرآن. تمہیں معلوم نہیں کہ اللہ کی اس کتاب کی تلاوت کا مقام کیا ہے. آج ہماری پریشانیوں کا راز ہی کیا کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا. میں ہر جمعہ کہوں گا, گھر سے کہ گزشتہ جمعہ بھی نہیں کیا, اس سے پہلے بھی نہیں کیا, لیکن جب موقع ملتا ہے میرے رب کی قسم اس جذبے کو پیش کرنے کے لیے پیچھے ہٹتا نہیں. میرے بھائیوں, میرے بھائیوں, میرے بھائیوں, جتنا تم اپنے ہاتھ میں موبائل کو یوز کرتے ہو, اگر 20% بھی قرآن پاک کو یوز کر لیتے تو آج بات ہی کچھ اور ہوتی. کرونا آ رہا ہے, کرونا آ رہا ہے, خالی ڈر کو مر رہی ہے. دجال آیا تو علاج ہے قرآن میں, کرونا کا حساب کیا؟ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ سب قیدوں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن پڑھنے والا اللہ کی نعمتوں سے محروم نہیں ہوتا, قرآن پڑھنے والا کبھی زندگی میں محتاج نہیں ہوتا, قرآن پڑھنے والا کبھی دنیا میں ایسی بیماری میں مبتلا نہیں ہوتا جس کی دوا دنیا میں نہ ہو. منہ کھول کے سبحان اللہ بولو. آج تک دیکھنے والا کبھی بیماری میں مبتلا نہیں ہوگا, رجت شرما کی گفتگو سننے والا کبھی محتاج نہیں ہوگا, تو پھر دیکھنا کیا کہ دنیا والے رات میں بھی سونا چھوڑ دے. میں تو 100 مرتبہ کہا میرے پیارے پڑھنا نہ آتا, کم سے کم اللہ کے کلام کو اٹھا کر دیکھ. دو چیزوں میں دیدار خداوندی کا مزہ ہے. دو چیزوں کے اندر خدا کو, اللہ کو, ایشور کو دیکھنے کا مزہ ہے. ایک نماز کے اندر, دوسرا قرآن کے اندر. معراج میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دیدار سے جب مشرف ہوئے, واپسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں یہ سوال کیا, اے اللہ جب میں جاؤں گا تیرے بندوں کے پاس, تیرے بندے مجھ سے پوچھیں گے اللہ کیسا ہے تو میں کیا جواب دوں؟ تو حدود سے پاک ہے, تو مثال سے پاک ہے, تو تشبیہ سے پاک ہے. محبوب سے مل کر آیا, اکرم کو اگر میں کہا تو اکرم پوچھے کہ محبوب کیسا ہے تو میں بتا سکتا ہوں, پگڑی ہے ناک ایسی, کلر ایسا, داڑھی ایسی, ایک کو ایک سے تشبیہ دے سکتے ہیں. لیکن اللہ مثال سے پاک, اللہ اس کی طرح ہے. وہ اللہ نہیں ہو سکتا جو کسی کی طرح ہو. اللہ تمثیل سے پاک,
अल्लाह इधर उधर के जवाब से पाक, अल्लाह इधर अल्लाह उधर अल्लाह उधर, ये अदब के लिए कहते हैं कि अल्लाह ऊपर है उधर है, अदब के लिए कहते हैं। वरना इधर भी अल्लाह है, इधर भी अल्लाह है, इधर भी अल्लाह है, हमा जहत अल्लाह है, ये ऊपर का जो इशारा करते हैं ये अदब के लिए करते हैं, क्योंकि कायनात में इस पूरी दुनिया में सबसे बड़ी जात अल्लाह तबारक व ताला की है, उसे ऊपर ही मानते हैं। वरना तो उन्हें वो जात है जो वहां यहां से पाक है, वो तो हर जगह मौजूद है। जो बात कुरान से निकल जाती है उस पर बहस नहीं, जो बात हदीस से निकलती है उसमें थोड़ी बहस। समझ में आ रही है बात? अरे आ रही नहीं आ रही? मुंडी तुम्हें हला रहे बाबा, आ रही है? टेंशन है कल से आदमी को, करोना करोना फिर आता गए व्यवहार से। वो डरने की कोई जरूरत नहीं है, जो डर गया मर गया। करोना को बोलना बहुत दिना हुआ तुझे देखो, हमें तुझे देखना चाह रही, बोल को उन्हें डर को भागना। से जो बात निकल जाती है वो बहस से बाहर, डिस्कस से बाहर, मुनाजरे से बाहर। समझ में आए फबीहा, समझ में ना आए तब भी फबीहा। हदीस से कोई बात निकलती है तो बहस होगी उस पर, थोड़ी बहस होगी, लेकिन नबी के जुबान से निकले हुए जुमले पर बहस नहीं होगी। बल्कि ये हदीस नकल करने वाले जो अफराद हैं और हदीस का दर्जा क्या है इस पर बहस होगी। अल्लाह से जब बंदे पूछते हैं कि अल्लाह आप कहाँ हैं, अल्लाह ये नहीं कहे पूरे कुरान में मैं तुम्हारे ऊपर हूँ, बल्कि जब बंदे अल्लाह से पूछते हैं अरे अल्लाह आप कहाँ हैं, अल्लाह फरमाते नहनु अक़रबु इलैहि मिन अब्लिल वरीद, मेरे बंदे तू तेरे उतने करीब नहीं है जितना मैं तेरे करीब हूं। नहनु अक़रबु इलैहि मिन अब्लिल वरीद, तेरे उतने करीब नहीं जितना मैं तेरे शहरक से भी ज्यादा करीब हूं। इसीलिए कोई जात 24 आवर्स हर जगह हमारे साथ नहीं रहती और हमको देखती नहीं सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत के। और मेरे शेख खुद में आलम हजरत मौलाना पीर जुल्फिकार साहब नक्शबंदी मुजद्दीदी दामत बरकातों ने फरमाया, जिस बंदे की तबीयत ये बन जाए कि मुझे हर हालत में मेरा रब देख रहा है, मेरे रब की कसम, मेरे रब की कसम, हजरत फरमाते हैं उस बंदे को खुदा गुनाहों से बचा लेते हैं। दरवाजे इंसानों के लिए, दरीचे इंसानों के लिए, लाइट इंसानों के लिए, अंधेरे इंसानों के लिए, दूर इंसानों के लिए, अल्लाह से बचने का कोई रास्ता नहीं, कोई जगह नहीं। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह बात पे बात जा रही है। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि अलैह, उनको किसी ने पूछा कि हज़रत अल्लाह ने आपको किस अमल के बदले विलायत अता फरमाया। किसी किसी को वली अल्लाह ताला किसी किसी एक छोटे बड़े अमल की वजह से दे देते हैं, पूरा अमल जिंदगी का उसके दर्जात के बुलंद होने का सबब बनता है, लेकिन विलायत अल्लाह ताला जो देते हैं एक छोटे से अमल को पसंद करके विलायत अता कर देते हैं।
अब पता नहीं कि वो कौन सा अमल जो अल्लाह को पसंद आ जाए। रास्ते में जा रहा था, जबरदस्त बड़ा पत्थर आए, ऐसा पत्थर है कि हम उससे तो बच गए, लेकिन बाहर वाला या पीछे वाला या अनजान आदमी देखे बगैर इस पर आ जाए तो कोई बड़ा हादसा हो सकता है। ये सोचकर आदमी अपने हाथों से वो पत्थर उठाकर किनारे डालता है, अल्लाह ऐसे आदमी को भी वली बना दिए। ये कौन सा बड़ा अमल है? हमारे निगाहों में कोई बड़ा अमल नहीं है, लेकिन अल्लाह के निगाहों में उस वक्त की वो सोच और उस वक्त का वो इखलास अल्लाह को इतना पसंद आता है कि अल्लाह ताला उसे अपना वली बना लेते हैं। बुखारी शरीफ हदीस की जबरदस्त किताब है, उसके अंदर एक वाकया मौजूद है। तो सही हदीस की किताब का वाकया भी सही होता है। पैगंबर ने फरमाया एक जबरदस्त जानिया गुनहगार औरत को अल्लाह ताला ने एक सादे सीधे अमल की वजह से वली भी बना लिया, जन्नती भी बना दिया। क्या काम था उसका? जिना करती थी, मर्दों को बर्बाद करती थी, गुनाह में मुब्तला करती थी, खुद भी बर्बाद होती थी। लेकिन एक मर्तबा एक कुएं के पास जाती है तो देखती क्या है कि कुएं के बॉर्डर के पास, कुएं के दीवार के पास एक कुत्ता प्यासा जुबान लटकाए खड़ा है, लेकिन पानी बहुत नीचे है, कुत्ता उतर नहीं सकता, डोल से पानी ले नहीं सकता, हसरत भरी निगाहों से पानी देख रहा है और उसे पानी की प्यास ज्यादा है। लेकिन है ये औरत जानिया गुनहगार बलात्कार, इसने देखा कि अल्लाह की एक मखलूक कुत्ता बेयारो मददगार जो कुएं से पानी निकाल कर पीने की उसके पास ताकत नहीं है, उसने सोचा चलो आज मैं इस कुत्ते को पानी पिला दूं, हो सकता है कि ये अमल मेरा रब पसंद कर ले। फौरन अपना दामन उतारती है, कुएं में डालती है, उसे भिगोती है, उठाती है और निचोड़ कर कुत्ते के मुंह में पानी डालती है। कुत्ता सैर होकर पानी पिया और दुम हिलाते हुए गुजर गया। चंद लम्हों के बाद, चंद दिनों के बाद उस इलाके का एक बहुत बड़ा अल्लाह वाला ख्वाब देखता है तो क्या कि वो गुनहगार औरत, वो जानिया औरत, वो इंसानों को, नौजवानों को बर्बाद करने वाली औरत बहुत बड़े मकाम पर है। उसने उस औरत से पूछा तू तो दुनिया के अंदर गुनहगार थी, लेकिन आज मैं क्या देख रहा हूं, क्या मेरा ख्वाब गलत है? तो उस औरत ने कहा कि गलत नहीं, अल्लाह ने मुझे सिर्फ कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से माफ कर दिया। कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से माफ कर दिया। छोटे छोटे काम ही बड़े बड़े फायदे देते हैं, छोटे छोटे काम ही बड़े बड़े फायदे देते हैं। बड़े काम भी करो लेकिन छोटे कामों को छोटा समझकर ना छोड़ो। रास्ते में जा रहे हैं, एक अंधा नाबीना लकड़ी टेक रहा, उसके साथ कोई उसका साथी भी नहीं है। इधर से उधर रोड पार करना चाहता है, लाठी हिला रहा है बेसा की, इसे मामूली काम ना दिखो समझो। एक मिनट, सिर्फ एक मिनट, एक मिनट भी नहीं होगा, गाड़ी साइड में डालो। कोई कर रहा है नहीं कर रहा है ये नहीं देखना, करने का मौका मिल जाए तो हाथ से जाने न देना। गाड़ी खड़ा है,
सीधे उस नाबीना व अंधे के पास आए, उससे पूछे कहां जाना है आपको? उधर रोड पार करना है, चलो हम रोड पार करा देंगे, यहां से लेकर वहां तक लाकर छोड़ दिए, 80 फीट रोड बस उतना ही है। आपको मालूम है यह अमल क्या है, इसका अजर क्या है? आखा ने फरमाया अंधे को रास्ता दिखाने वाले को अल्लाह ताला बिजली की तरह पुलसरा से पार कराते हैं। जा रहे हैं काउंसलर खड़ा, गाड़ी खड़ा है काउंसलर से मिले, जा रहे हैं एमपी खड़ा, एमएलए खड़ा, गाड़ी खड़ा है उसे मिलने लगे हैं। यहां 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 खिदमत का मौका है, यहां खिदमत का मौका है। और एक रिवायत में है अंधों को रास्ता दिखाने वाला आदमी जिसकी वजह से अल्लाह ताला कब्र के अंधेरे को उजाले से बदल देते हैं। छोटा काम अजर बड़ा, अता बड़ी, फजीलत बड़ी। बात लंबी, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह को गजाली इहयाउल उलूम किताब लिखे हैं, इहयाउल उलूम, जबरदस्त साइंटिस्ट इमाम गजाली। एक तो आलिम थे, हाफिज थे, वली थे, हमारे धर्म के उन्मान पर भी उन्होंने किताबें लिखी हैं, लेकिन दूसरी तरफ दुनिया का इल्म असरी तालीम जिसे कहते हैं ना, असरी तालीम, असरी तालीम जिसे कहते हैं, आज हमको कहा जाता है कि भाई ज़रा दुनिया का इल्म हासिल करो, दुनिया का इल्म भी हासिल करो। कानून बनाया जा रहा है कि एसएससी की सर्टिफिकेट ना हो तो आपको आगे बढ़ने का मौका नहीं मिलेगा, पीयूसी की सर्टिफिकेट ना हो तो आगे बढ़ने का मौका नहीं मिलेगा। असरी तालीम, असरी तालीम, असरी तालीम, असरी तालीम। एक ज़माने में दुनिया का इल्म भी इतना मजबूत था हमारे पास। आइंदा जुमा बात लंबी आ जाएगी, उसी उनवान पर जब पहुंचूंगा तो पूरी तफसील आपके सामने रखूंगा। जबरदस्त साइंटिस्ट अल्लाह की कसम इस्लाम के आगोश में पैदा हुए, जबरदस्त साइंटिस्ट हजरत इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह, जबरदस्त साइंटिस्ट थे। हजरत इब्ने सीना रहमतुल्लाह अलैह जबरदस्त साइंटिस्ट, इमाम गजाली जबरदस्त साइंसदान, ऐसा हुनर रखते थे वो, ऐसा कीमिया रखते थे वो, तांबे पीतल पर यूज करते तो सोना बन जाता, लेकिन उन्होंने वो इल्म किसी को दिया नहीं, बस तहकीक करे, रिसर्च करे, थोड़ा बहुत आजमाए, दुनिया से चले गए। अब तुम्हें मन पूछो लोगों को वो कैसा हजरत बनाते से बोल कर। दौलत का तस्करा कहाँ आता कि औरत से ज्यादा उसके पीछे आज इंसान पड़ रहा है। पंद्रह दिन पहले एक साहब आकर मिले तो मैं पूछा कैसे ही हाजी साहब, अल्लाह का फजल, तुम्हारे भाई कैसे ही, लात मार को खड़ाया हूँ हजरत, उन्होंने घरा बनते सोनो ये लफ्ज बोले, लात मार को घर बनाने के वास्ते मेरे पास ही रख लिया, कहीं को भी इतनी बड़ी बात कर रही, जोरू का पूरा जेवर पूरी दौलत बर्बाद कर दिला, कहीं को भी कर दिला, वो दो मुंडी का साम करते हंसे तो मालूम होता सब भी खा को ही धोखा, दो मुंडी का सांप, दो मुंह का सांप लाखों रुपए में बिकता करते। बाज लोग हैं जो बिजली का व्यापार करते हैं, आसमान से बिजली गिरती नहीं,
उसका व्यापार कर रहे हैं, और मालूम क्या वो कितना व्यापार है, कितने हजार रुपए का व्यापार रहेगा, बोलो मुझे सिर्फ मालूम नहीं है, 25,000 करोड़ रुपए थे। हल्लू बोलो, मोदी जी सुन लेंगे। पच्चीस हजार करोड़ क्या दौलत रखे तो भी आदमी को कोई फायदा नहीं। बातें आ चुकी हैं, मजीद दोहराने की जरूरत नहीं। दौलत के पीछे नहीं, इंसानियत के पीछे पड़ो, इंसानियत के पीछे पड़ो। अच्छे इंसान बनो, अच्छे मुसलमान बनो। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, बड़ी उम्र पाने के बाद अल्लाह ने आपको वली कब और किस अमल की वजह से बनाया? इमाम गज़ाली ने फरमाया, जहां तक मुझे याद है कि अल्लाह ने मुझे अपना वली बचपन ही में बना दिया। बचपन में अमल क्या? अमल यह है कि एक मर्तबा हमारे मदरसे को एक बहुत बड़े बुजुर्ग आए अल्लाह वाले, उन्होंने बच्चों को तहकीक किया, ये कितना पढ़े हैं और इनके अंदर इल्म कितना दाखिल है। पढ़ना अलग, अंदर दाखिल होना अलग। ये कितना पढ़े हैं और जो पढ़े हैं क्या इनके अंदर इनका इल्म दाखिल हुआ है कि नहीं? तहकीक करने के लिए उन्होंने क्या किया, उस बुजुर्ग ने तोहफे में मदरसे को केले लेकर आए, केले मौज बनाना। बच्चे खुश हो गए केले देखकर। हजरत ऐसे ही बांटेंगे बुजुर्ग, लेकिन हजरत ने फरमाया हम ऐसे ही नहीं बांटेंगे, बल्कि हम केले देंगे आपको, तुम ये केला मौज जाकर ऐसी जगह खा के आना जहां कोई न देखे। अब बच्चे केले लिए, चारों तरफ फैल गए, तहकीक देखो कैसी है। एक बच्चा झाड़ के पीछे, एक बच्चा झाड़ के ऊपर, एक बच्चा पलंग के अंदर, एक बच्चा बर्शी ओढ़ लिया, एक बच्चा कम्बल ओढ़ लिया। जिसकी जो ताकत थी, जिसके अंदर इल्म जितना था, उसने वो मकाम पर पहुंचकर वो मौज और केला खाया। पूरे बच्चे खाकर वापस आए। बुजुर्ग पूछने लगे, खाए मियाँ? हाँ खाए। कहाँ खाए? ऐसी जगह खाया कि कोई नहीं देखा। कहाँ खाए? झाड़ के पीछे। तुम्हें खाए? खाया कहाँ? पलंग के नीचे। तुम्हें खाए? खाया कहाँ? सब भी मस्जिद में थे, मैं एक रूम में जाकर खा लिया। एक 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 आया, सब बोलने लगा। और हजरत इमाम गज़ाली जो थे, जो बच्चे थे 11-12 साल की उम्र थी, हजरत आए, हजरत ने पूछा, बुजुर्ग ने खाए मियाँ? नहीं खाया हजरत, केला लीजिए आपका। अरे क्यों नहीं खाए? कोई जगह ऐसी नहीं मिली जहां कोई न देखता हो। क्यों? जहां जाता हूं वहां खुदा देख रहा था। जहां गया वहां मेरा रब मुझे देख रहा था। हजरत ने, बुजुर्ग ने फरमाया, मियां ये तो विलायत का आला दर्जा है जो इस छोटी सी उम्र में तुमको नसीब।
ये हजारों के बच्चे में अगर तुम्हारा ये जवाब ना होता तो आज मैं मदरसा बंद कर देता हूं, आज के बाद फिर मदरसा चलेगा तो तुम्हारे सदके में चलेगा। इसे कहते हैं इस्तेहजार। अल्लाह के हमेशा देखने का तसव्वुर। दरवाजे दरीचे सब बंद कर लिए, अम्मी अब्बा एक कमरे में, भाना एक कमरे में, उनू एक कमरे में, इन्हें एक कमरे में, पूरे दरवाजे दरीचे बंद कर लिया। अब इन्हें है, इसका मोबाइल है, इंटरनेट है, ये सोचकर अपना ईमान गारत कर रहा है, ये सोचकर अपनी निगाहें गारत कर रहा है, ये सोचकर अपनी ताकत बर्बाद कर रहा है, ये सोचकर अपना तसव्वुर गारत कर रहा है, मुझे कोई नहीं देख रहा है। क्या खाक मुसलमान होगा जब ये बात जहन में आ जाए कि मुझे कोई नहीं देख रहा है। मुसलमान तो उसी को कहते हैं जिसका तसव्वुर ये हो कि हर वक्त मेरा रब मुझे देख रहा है। उसी को तो मुसलमान कहते हैं, हर वक्त मेरा रब मुझे देख रहा है, हर वक्त मेरा रब मुझे सुन रहा है। जुबान की आवाज तो दूर की बात, दिलों की धड़कन को भी वो सुन रहा है। दिलों की धड़कन, दिलों की हरकत को कहते हैं, दिलों की हरकत क्या? कायनात में एक ही जात ऐसी है, बंदा सोचता भी है तो उसका इल्म उसको होता है। सोचता है, सोचना, सोचता भी है तो उसका इल्म उसको होता है। आप क्या सोच रहे हैं? खरीब बैठा है मुनव्वर, पता नहीं कि क्या सोच रहे। मुनव्वर खरीब बैठे हैं, पता नहीं कि मुझे क्या है। मियां बीवी एक तकिए में सर रख कर सो रहे हैं, मोहब्बत के माहौल में है। मेरे रब की कसम, दोनों के ख्यालात अलग अलग हैं। ये उसको जानता नहीं, वो इसको जानती नहीं, लेकिन दोनों के ख्यालात से मेरे रब की कसम अल्लाह बाखबर है। इन्नहु यालमु सिर्र व अख्फा। अल्लाह ताला सिर को भी जानता है, अल्लाह अख्फा को भी जानता है। सिर किसे कहते हैं? वो बातें जो इस वक्त हमारे जहनों में है, सिर किसे कहते हैं? वो बोटी मार्केट का सिर। अरबी में सिर्रुन, छुपी हुई चीजें और बातें। इन्नहु यालमु सिर्र व अख्फा, अल्लाह ताला उन बातों को भी जानता है जो जहनों में, दिलों में छुपी हुई है। वह अख्फा, उन बातों को भी जानता है जो आइंदा तुम्हारे जहनों में आने वाली है। आ रही है बात? उन बातों को भी जानता है जो इस वक्त प्रेजेंट तुम्हारे और हमारे जहनों में है। उन बातों को भी जानता है, रब्बे काबा की कसम, जो आने वाली, आइंदा आने वाली है। इसीलिए सबसे बच सकते हैं, लेकिन उसकी कुदरत और ताकत से कोई बच नहीं सकता। सबसे बच सकते हैं, उसकी कुदरत और ताकत से कोई बचता नहीं। उससे मोहब्बत भी करो, उससे डरो। उससे मोहब्बत भी करो, उससे डरो। उससे मोहब्बत भी करने का फायदा है और उससे डरने का भी फायदा है। उससे मोहब्बत करेंगे तब भी वो माफ करता है, उससे डरेंगे तब भी वो माफ करता है। हाँ, क्या जात है! जज के सामने मुजरिम, मुलजिम खड़को
डरता, जज माफ कर डालता, बल्कि जज साहब को यकीन हो जाता, इसका डरना बताता है कि इन्हें जुर्म किया है। बराबर। अब फौरन उन्हें अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मुजरिम फलां को फलां दफे के तहत इतने साल जेल बमशक्कत और इतने लाख रुपए या हजार रुपए जुर्माना। डरे तो सजा बगैर किसी बहस के। नहीं डरता नहीं, बल्कि जज साहब से मोहब्बत करता है। कठेरी में खड़ते की नहीं की, जज साहब को सलाम नहीं करता, सल्यूट नहीं करता, नमस्ते नहीं बोलता, नमस्कार नहीं बोलता, गुड मॉर्निंग नहीं बोलता। खड़ते की नहीं की, जज साहब को लव यू, फिर भी सजा। यहां तक लिखा है कि वक्ते अदालत खाजी मुलजिम को देखकर मुस्कुराना नहीं, मुलजिम खाजी को देखकर मुस्कुराना नहीं। आहा, ये हमारी किताबों में लिखा है, दूसरी किताबों में क्या लिखा है आई डोंट नो। साजी खाजी साहब पूरी संजीदगी के साथ रहना, पूरी संजीदगी के साथ, ज्यादा मुस्कुराना भी नहीं, हंसना भी नहीं, पूरी संजीदगी के साथ रहना। काजी बनाने से पहले यह भी देखा जाता है कि काजी साहब की बीवी की मेंटालिटी क्या है। आज कौन मिले उन्हें घुगू फैसले कर ले रही, छोटा छोटा ऑफिसा बना ले रही, फैसले कर लगो बैठ जा रही। एक दीवाना तो ऐसा है कि तीन साल के बाद मिला, एक मरतबा मिला, उसके तीन साल के बाद मिला। मैं पूछा उसे क्या जी कर रही है, तो क्या भी नहीं हजरत, मोहल्ले का हालत खराब ही है, काफिस खोलिया हूं मैं। जबकि तीन साल पहले उसकी हालत खराब थी, उसका फैसला मैं कर रहा हूं। क्या अकरम समझ रहे, मोहल्ले के हालत बराबर नहीं, उसके वास्ते एक ऑफिस खोलिया हूं हजरत, तुम्हारी दुआ से पूरे मसले हल हो रही है हजरत। क्या फैसला करेंगे रे बाबा, अली बात तक नहीं मालूम तुझे। फैसले करना मामूली बात है। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाही अलैह, इमाम अबू हनीफा के शागिर्द, हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द। इमाम अबू हनीफा को तो आप लोग जानते हैं, उनके हजारों शागिर्द हैं। खाली इमाम अबू हनीफा के 4000 उस्ताद हैं तो शागिर्द कितने रहेंगे? इमाम अबू हनीफा के उस्ताद कितने? 4000 उस्ताद, 4000 असातजा से इमाम अबू हनीफा ने इल्म हासिल किया। जिनके असातजा की तादाद 4000 हो तो फिर तलबा की तादाद का आलम क्या होगा? उनके हजारों हजारों शागिर्दों में मेरे रब की कसम इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह का मकाम ही बड़ा अजीब था। इमाम अबू यूसुफ एक इमाम भी मुस्तकिल बाज मसाइल में तो अपने उस्ताद से चुनू इख्तिलाफ करे, बाज मसाइल में अपने उस्ताद से चुनू इख्तिलाफ करे, उस्ताद का फतवा अलग, इमाम अबू यूसुफ का फतवा अलग, उस्ताद का इज्तिहाद अलग, इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह का इज्तिहाद अलग। जिंदगी में बात भी मालूम हो गई इमाम अबू हनीफा को, मेरे मसले मेरे इज्तिहाद मेरे फतवे से हटकर अबू यूसुफ ये फतवा दे रहा है। उस जमाने के लोगों की दिलों की सफाई देखो कितनी अच्छी है।
इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं कि अगर अबू यूसुफ का फतवा ऐन कुरान हदीस के मुताबिक है तो मैं भी उसी फतवे का ताबे हूँ। उस्ताद आज के ज़माने में बड़ों के ख्याल से हटकर अदब के साथ, पॉइंट नोट करो, बड़ों के ख्याल से हटकर पूरे अदब के साथ अपना ख्याल कोई पेश करता है छोटा, तो बड़ा भी नाराज, बड़ों के साथ रहने वाले भी नाराज, फौरन फतवा दे देते, देखो जी हजरत के खिलाफ आया, देखो जी उन्हें अच्छा रहता उन्हें दुनिया में, ऐसा बोल रहा है गोया कि जन्नत इसके सीधे जेब में है। हजरत के खिलाफ आया, देखो अभी उन्हें अच्छा रहता उन्हें। ख्याल पेश करने की पूरी इजाजत है। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह जब इस्लाम के चीफ जस्टिस बने, इमाम अबू हनीफा इमाम अबू यूसुफ से बात करना छोड़ दिए। क्या बोले, ये जमाने में, वो जमाने की बात 1300 साल पहले, उस जमाने में अबू हनीफा क्या बोले, ये जमाने में अच्छे और बुरे को मालूम करना मुश्किल है, तुम्हें कैसा फैसला करेंगे। फिर दूसरा जुमला सुनो, इमाम अबू हनीफा ने फरमाया कि अबू यूसुफ चीफ जस्टिस बनकर मेरा दिल तोड़ दिए, क्योंकि ये ज़माने में अच्छे बुरे का इम्तियाज नहीं है। और दूसरी बात ये है कि अदालतों पर हाकिमों का कब्जा है, अदालतों पर, और आज भी वही सही है ना तकरीबन। अदालत एक अलग ही चीज है, उस पर अगर हुकूमत का असर पड़ेगा फैसले सही नहीं होंगे। सारे मुल्क को संभालना हुकूमत का काम है, हुकूमत को संभालना अदालत का काम है। ये तरतीब है। खुदा करे के मुझ जैसे छोटे आदमी की ये आवाज सारी दुनिया में फैल जाए। अब तो अरब का भी ये हाल मर गया है, अरब की अदालतों पर भी अरब की हुकूमत का कब्जा है, हाथ है, फैसले अदालतों में तकरीबन, मैं यहां वहां की बात नहीं कर रहा हूं, हालात पेश कर रहा हूं। अल्लाह मेरी और आपकी सबकी हिफाजत फरमाए। आजकल अदालतों में फैसले खाजियों की तहकीक पर नहीं, हुकूमत के इशारों पर हो रहे हैं। एक ही मर्तबा खाजी साहब को हाकिम वक्त बुला सकता है, उसके बाद कभी खाजी हाकिम के पास नहीं जाएगा, बल्कि हाकिम खाजी के पास जाएगा। खाजी को इस बात की इजाजत है, जब चाहे वो हाकिम को भी बुलाकर कठेरी में खड़ा कर दे। वाकिया हुआ है, हजरत अली की अमारत और खिलाफत का दौर, हजरत अली की ज़िराह, हजरत अली का जंगी लिबास एक यहूदी चुरा लिया, हजरत अली का ज़िराह एक यहूदी चुरा लिया। मुकदमा गया खाजी के पास। खाजी कौन थे? खाजी हजरत शुरैह थे। अब उन्होंने बराबर अली को भी बुला लिया और चोर को भी बुला लिया। हाकिम वक्त खड़ाए। अब हजरत अली से पूछते हैं, काजी साहब बताओ अली, क्या यह जिरा तुम्हारा है? हजरत अली ने कहा कि हां यह जिरा मेरा है। सबूत? हजरत अली ने कहा मेरा बेटा हसन गवाह है। काजी साहब ने कहा बाप के हक में बेटे की गवाही मोतबर नहीं।
باپ کے حق میں بیٹے کی گواہی معتبر نہیں، دوسرا گواہ پیش کرو، دوسرا گواہ کون؟ میرا غلام۔ پھر قاضی صاحب نے فیصلہ سنایا کہ آقا کے حق میں اس کا نوکر اور اس کے غلام کی گواہی معتبر نہیں، کیونکہ باوا کو بیٹا چھوڑ کر دیں گا، آقا کو غلام چھوڑ کر دیں گا، اور کوئی گواہ ہے نہیں۔ یہودی سے پوچھتے ہیں قاضی صاحب قسم کھائے گا؟ کھاؤں گا قسم، قسم کھاؤ، کھاؤں گا قسم، وقتی طور پر جھوٹی قسم کھا لیا۔ قاضی صاحب نے فیصلہ سنا دیا کہ یہ زرہ یہودی کا ہے۔ یہودی دیکھتا رہ گیا، وقت کا بادشاہ عدالت کی کٹہری میں کھڑا ہے، بادشاہ نے جس کو قاضی بنایا وہ قاضی اپنے حاکم سے نہیں ڈر رہا ہے، اور فیصلہ حقیقت اور ظاہر سامنے رکھ کر کیا جا رہا ہے، اور وقت کے حاکم کو یہ جواب دیا جا رہا ہے بیٹے کی گواہی باپ کے حق میں معتبر نہیں، غلام کی گواہی آقا کے حق میں معتبر نہیں۔ فوراً فیصلہ ختم، فوراً فیصلہ، فوراً یہودی کہنے لگا آپ نے ایسا فیصلہ کس بنیاد پر کیا؟ قاضی شریح کو پوچھا یہودی نے، تو قاضی شریح نے کہا کہ میاں ہم نے یہ فیصلہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں کیا ہے۔ تو یہودی نے کہا جس دھرم کا قرآن اور جس دھرم کی حدیث قاضی کو اس بات کی اجازت دیتی ہے، حاکم بھی اگر ملزم بن کر آ جائے اس کے ساتھ حاکم کا سلوک نہیں ملزم کا سلوک کرو، اور فیصلے آدمی کے اسٹیٹس اور آدمی کے مقام اور مرتبے کے مطابق نہیں، بلکہ فیصلے دلائل کے بنیاد اور گواہوں کے بنیاد پر ہو، تو میرے نزدیک اس سے اچھا دھرم کوئی نہیں۔ وہ معافی مانگتا ہے، قاضی صاحب سے کہتا ہے قاضی صاحب، قاضی صاحب دراصل یہ زرہ انہی کا ہے، میں تو بڑے آئیڈیے سے چرایا لیکن مقدمے نے میرے دل کے اندر اسلام کی محبت پیدا کر دیا، دلائل اور خصم کی بنیاد پر تو میں کیس ہار گیا، لیکن حقیقت اور آپ کے اس فیصلے کے سامنے تو میں جیت گیا، اس لیے کہ آپ کی عدالت اور آپ کے فیصلے نے مجھے اسلام تک پہنچایا۔ غرض بات لمبی، چھوٹا سا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آ جاتا ہے۔ گناہوں سے نفرت کرو، گنہگاروں سے نفرت نہیں۔ اعتراض کرتے ہیں توجہ کے ساتھ، اعتراض کرتے ہیں تو پھر اعتراض کرنے سے پہلے اپنے دلوں کو صاف رکھو، اعتراض کرتے ہیں تو دوسری بات کیا، سامنے والا پلٹ کر ویسا اعتراض نہیں کرنا، ورنہ اتنے ذلیل ہو جائیں گے کہ پھر مجھے وہ جملہ کہنا پڑتا ہے کہ کپڑے اتار کر سرے بازار پھرنے والا اتنا ذلیل نہیں ہوتا جتنا کہ غلط اور تعصب کے ساتھ اعتراض کرنے والا ذلیل ہو جاتا ہے۔ شاہ رخ خان چھوڑ دلا سمجھ گئے کہ اسے ہے، اللہ اس کے لیے ہدایت کے فیصلے فرمائے۔ ہمارے دھرم میں فلم ناجائز، ہمارے دھرم میں گانا ناجائز، ہمارے دھرم میں اسلام میں بجانا ناجائز،
हमारे धर्म में गैर औरतों से बगैर किसी ज़रूरत असलिया के बात करना नाजायज़, हमारे धर्म में गैर औरत को देखना नाजायज़। ज़बरदस्त कानून है शर्म और हया और हिजाब का जो हमारे धर्म में है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह है। मैं शुरू में जो बात छोड़ा था उसे सिर्फ यहाँ टच करके छोड़ता हूँ, जब बात आएगी तो अर्ज करूँगा कि हमारे धर्म का इस्लाम का कोई काम फितरत के खिलाफ नहीं, कोई बात अकल के खिलाफ नहीं है। शर्म और हया एक तकाजा इस्लाम का, शर्म और हया एक ज़रूरत है इंसान की। फला फला एक्टिंग करते हैं, छोड़ो, आमतौर पर लोग मुसलमानों को देखते हैं और इस्लाम पर एतराज करते हैं। मैं कहता हूँ मुसलमानों को ना देखो, इस्लाम को देखो। मुसलमानों को ना देखो, कुरान को देखो। मुसलमानों को ना देखो, हदीस को देखो। आज हर किस्म के रंग में हमारा मुसलमान भी रंग गया। वो तमाम बातें जो बाज़ लोगों के पास दूसरों के पास है वो हमारे अंदर भी है। मुसलमान के शराब पीने से इस्लाम में शराब हलाल नहीं होती, मुसलमान के चोरी करने से इस्लाम में चोरी जायज नहीं होती, मुसलमान के बेहया बनने से इस्लाम में बेहयाई जायज नहीं होती। इस्लाम को देखो, मुसलमान को ना देखो, वरना मुसलमान अभी इतनी शराब पी रहे। जहां जा रहा हूं मेरे दोस्तों, आपको तो मालूम है मैं एक दिन भी बेंगलुरु में रहना मुश्किल है। मेरे सभी भाई पूछ कर देखो, जहां जा रहा हूं वहां आजकल तो बात आ रही है मौलाना गांजे और शराब के बारे में बोले, मोबाइल के बारे में बोले, लड़कियों की आजादी के बारे में बोले। अरे दूसरे उन्वान पर बात करने का ना अंदर वाले मौका देते हैं ना बाहर वाले मौका देते हैं। कैसी कैसी बातें, कैसे कैसे टॉपिक हैं, किन हालात इजाजत नहीं देते, ना अंदर वाले ना बाहर वाले। पूरी जिंदगी हम शराब के बारे में बोलते रहे, मोबाइल के बारे में बोलते रहे, जिना के बारे में बोलते रहे, दूसरी बातें और भी कैसी कैसी बातें टॉपिक है, कैसे कैसे वाकियात है। दिल चाहता है कि हम ये बात बोले, ये वाकया बोले, लेकिन बयान के लिए किसी भी किस्म का वाकया बयान करने के लिए वो मजमून होना जरूरी है। अचानक मैं उठाकर वो वाकया बयान कर दूं तो आपको तो मजा मिल जाएगा, उलमा मेरे बारे में फतवा लगाएंगे, मुजम्मिल बोलता क्या है और बोलता क्या है, अनुमान क्या है, बोलता क्या है, कैसे कैसे वाकियात है। लेकिन अंदर वाले भी उन तमाम टॉपिक पर बात करने का मौका देते नहीं, बाहर के हालात भी मौका देते। इस जमाने में जीना तो बहुत बड़ी बात हो गई। मुसलमानों शर्माती है, शर्माती है। तकरीबन तकरीबन गवाह है अल्लाह का बंदा, हर जगह यही बात, शराब शराब शराब, मुसलमान शराब शराब शराब। हद तो यह है, शराब की दुकानें मुसलमानों के मोहल्लों में खुल रहे हैं। हद तो ये है कि शराब की दुकानें मुसलमानों के मोहल्लों में है, कोई आवाज नहीं, कोई मेहनत नहीं। और ये शराब मुसीबत सिर्फ इस्लाम में मुसलमानों में नहीं, हर धर्म में है। कभी मैं इसी को मुस्तकिल उन्वान बनाऊंगा। मुसलमान पी रहे हैं, पी रहे हैं। मैं बताऊं, एक जबरदस्त आदमी की फोटो है मेरे मोबाइल में, मैंने उसे लाग डाल कर रखा है, कहीं वो शेयर ना हो जाए। आप अंधे हो जाएंगे कि उसकी शक्ल क्या है, दाढ़ी क्या है, झुब्बा क्या है, टोपी क्या है, लेकिन शराब का आदि है, रोजाना शराब। लाहौल वाला कुव्वत इल्ला बिल्ला। मैंने तीन तलाक के बयान पर तो डंके की चोट में कहा था,
मोदी साहब को कहा था, तलाक बंद करने से कोई फायदा नहीं, शराब बंद करो, मुल्क का इंसान संवर जाएगा। नहीं महबूब, हाजी साहब तवज्जो चाहता हूं। एक गांव को गया था, वो गांव को जाने से पहले, गांव नहीं वो भी शहर ही है इसी कर्नाटक का, और मेरा मोबाइल नंबर तो बहुत वायरल हुआ है, एक अल्लाह की बंदी फोन करती है, सुनो तड़प जाएंगे आप, मेहनत करो, मेहनत, दुआएं करो, दुआएं दुआएं करो, पूरी उम्मत के लिए दुआ करो। एक औरत आई, फोन करती है, हजरत आज आपका उन्वान क्या है? मैंने कहा कि इस्लाह मुआशरा, मुसलमानों की जिम्मेदारियां। खैर हजरत माफी चाहती हूं, बात करने का बड़ा अच्छा सलीका था उसका, मैं माफी चाहती हूं हजरत, आप क्या बोलना कि बोलो, लेकिन शराब के बारे में बोलो हजरत। उसके बाद उसने कहा कि हजरत मेरा शौहर इतनी शराब पीता है, इतनी शराब पीता है हजरत, जिसकी कोई हद नहीं है, आप यकीन नहीं मानेंगे, जिस दिन निकाह हुआ उसी रात को वो शराब पीकर मेरे पास आया है, और ये लत्थी ऐसी है, बिल्ली को घी सुंगाना नहीं कहते, इंसान को शराब चटाना नहीं कहते, बिल्ली को घी सुंगाए तो उन्हें चोर बन जाती कहते, इंसान को शराब चटाए तो शराबी बन जाता कहते। एक दुआ बताता हूं, उसे पढ़ते रहो सीख कर। मेरे नबी ने फरमाया कि गुनाह से बचना नामुमकिन हो, आदत पड़ गई हो गुनाह की, छोड़ा नहीं जाता, शैतान लगा हुआ है, तो इस दुआ को पढ़ो, अल्लाहुम्मरहमनी बितरकिल मासी अबदन मा अबकैतनी, अल्लाहुम्मरहमनी बितरकिल मासी अबदन मा अबकैतनी, ऐ अल्लाह मुझ पर रहम कर, गुनाहों के छोड़ने पर मेरी मदद फरमा, गुनाहों के छोड़ने पर अबदन, कब तक? हमेशा। हमेशा का मतलब, अरे दुनिया में गुनाह पड़ गया, खबर में जाकर उसे अदा नहीं कर सकता, हशर में अदा नहीं कर सकता, अबदन मा अबकैतनी, जब तक आप मुझे दुनिया में जिंदा रखेंगे उस वक्त तक मुझे गुनाहों के छोड़ने पर ऐ अल्लाह आप मेरी मदद फरमाइए। किसी को जिना की आदत पड़ी है, ये दुआ पढ़ ले, अल्लाहुम्मग़फिरली ज़म्बी वहस्सिन फर्जी, क्योंकि एक आदमी नबी की खिदमत में हाजिर हुआ, इस्लाम लाना चाहा, उसने नबी से इजाजत मांगी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक औरत से मोहब्बत करता हूं, उससे मेरे जिस्मानी ताल्लुकात हो चुके हैं और मैं जिना का आदि हो चुका हूं, मैं इस्लाम कबूल करूंगा, आप मुझे इजाजत दें कि मैं जिना करूं। इस्लाम का पालना बहुत बड़ी चीज है, इस्लाम पालेंगे इंशाअल्लाह ताला खुलूस के साथ, अमल पर मुदावमत हो तो गुनाहों से बचना आसान हो जाएगा। आका ने फरमाया, प्यारे तू पहले इस्लाम कबूल कर, मैं तुझे इजाजत देता हूं। आका को मालूम था कि मेरे पास कलमा पढ़ने वाला, मेरे पास कलमा पढ़कर गुनाह करे ये हो नहीं सकता। आका ने उसे कलमा पढ़ाया, फिर उसके बाद उसके हक में दुआ दी, तो यही दुआ दी, अल्लाहुम्मग़फिर लहू ज़म्बह वहस्सिन
فرجہ، اے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر اور اس کی عزت کی حفاظت کر۔ حضرات محدثین نے اس دعا کے صیغے کو، الفاظ کو ذرا بدل کر، جو لوگ زنا سے بچنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ دعا طے فرمائی، اللہم اغفر لی ذنبی وحسن فرجی، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما اور مجھے میری شرمگاہ اور میری عزت کی حفاظت فرما۔ لت بہت بری ہوتی ہے شراب کی، گناہوں سے بچو۔ اس اللہ کی بندی نے کہا کہ حضرت میری قسمت خراب، خیر شراب کے بارے میں بولو حضرت، میرا نکاح جس گھر میں ہوا اس گھر کا ہر فرد شراب پیتا ہے، میری بات پہ بھروسہ کرو، بات پہ بھروسہ کرو، مجھے جھوٹ بول کر کیا ملنے والا ہے کہ تنخواہ بڑی ہوگی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پورے محلے والے مل کر لیٹر لکھ کر پولیس اسٹیشن جا کر دو کہ ہمارے محلے میں شراب کی دکان سے بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ اگر پورا کرناٹک کا محفوظ انسانیت کا حصہ اگر عدالت اور حکومت تک پہنچے تو پورے کرناٹک سے شراب بند ہو سکتی ہے۔ اور آگے سنو، اور آگے سنو، کیوں فرمایا آقا نے شراب کو ام الخبائث؟ کیوں فرمایا؟ زنا اس سے برا عمل، چوری اس سے بری عمل، دھوکہ اس سے برا عمل، لیکن شراب کے بارے میں آقا نے فرمایا ام الخبائث، تمام برائیوں کی جڑ۔ کیوں؟ دیکھو کس لیے۔ حضرت 13 سال ہوئے شادی ہو کر میری، مجھے ایک بیٹی بھی ہے، 2 بیٹے بھی ہیں۔ روز شادی کی پہلی رات شراب پی کر ہے، چلو مان لیں، یہ سن کر تو آپ کے اوسان خطا ہو جائیں گے کہ حضرت عیدین کے رات بھی شراب پیتے، عیدین کی رات۔ اور آگے سنو، اس نے عجیب بات بتائی، میں نے ایک تقریر میں کہا، اس کے بعد یہاں کہہ رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ حضرت شراب پی کر آتے ہیں، میں جس حالت میں ہوں اس حالت میں مجھے بلاتے ہیں، اشارہ سمجھے آپ، سمجھے آپ لوگ اشارہ، ایک میاں بیوی کے تعلقات۔ حضرت میں جس حالت میں ہوں انہوں جب بلاتے ہیں تو میں چلے جاتی ہوں، اس لیے کہ اگر میں انکار کروں تو مجھے ڈر ہے کہ کہیں میری بیٹی کی عزت پر حملہ نہ کرتے۔ یہ حال ہے، اسلام دیکھو، قرآن دیکھو، حدیث دیکھو، پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، صحابہ کو دیکھو، شریعت کے احکامات کو دیکھو۔ مسلمان کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، مسلمان کو دیکھو گے نتیجے نہیں ملیں گے اس دور میں، اسلام کو دیکھو نتیجے ملیں گے۔ اسلام کو دیکھو، اسلام کا ایک ایک عمل فطرت کے مطابق، ایک ایک عمل عقل کے مطابق۔ اعتراض نہ کرو، اعتراض کرو گے جواب مل جائے گا، دلوں کو صاف رکھ کر اعتراض کرو۔ اور اعتراض کرنے سے پہلے اعتراض ہمارے اندر ہے کہ نہیں ہے وہ پہلے دیکھو۔ اسی لیے میں نے ایک بات اٹھایا تھا، آئندہ جمعہ آپ کے سامنے عرض کروں گا، دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج بڑے درد کے ساتھ کہتا ہوں میرے دوستو، گناہوں سے بچو، گناہوں سے بچو۔ کچھ تو ایسے بھی ہیں نماز بھی پڑھتے ہیں، داڑیاں بھی رکھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، اچھی اچھی باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن شراب میں مبتلا ہیں، ہیں ایسے۔ آپ تحقیق کریں گے تو ایک نہیں ہزار ملیں گے ایسے۔ گناہوں سے بچو، اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو سب کو گناہوں سے بچائے۔